দরুদ শরীফ পড়ে, আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলি মুহাম্মদ কামা সাল্লাইতা আলা ইব্রাহিম ওয়া আলা আলি ইব্রাহিম ইন্নাকা হামিদুম মাজিদ। আল্লাহুম্মা বারিক আলা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলি মুহাম্মদ كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بس اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ اللہ نے جو ہے ہمیں آج اپنی فکر کے لیے اور ذکر کے لیے یہاں اللہ نے بھیجا ہے، اور انسان کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ اللہ رب العالمین کا کمال بھی ہے اور رحم بھی ہم پر۔ بات یہ ہے کہ جب انسان اللہ پہ توکل کرتا ہے اور اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اور اللہ پہ یقین کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی ذمہ داری اپنے اوپر لے لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی ذمہ داری اپنے اوپر لے لیتے ہیں، اور جو ہے اللہ تعالیٰ اس کے دستگیر بن جاتے ہیں، اور اللہ رب العالمین جو اس کے اوپر اپنے رحمت، بس شرط یہ ہے کہ ہم اللہ پہ بھروسہ کریں اور مؤمنین بنیں، متقین بنیں۔ متقین بنیں، مؤمنین بنیں، تو اللہ رب العالمین کی سرپرستی ہم پر آ جائے گی۔ اگر کوئی لڑکا ہے، کوئی بچہ ہے، وہ کہتا ہے کہ جو ہے ہمیں جو ہے میں حج کے لیے جا رہا ہوں یا میں عمرے کے لیے جا رہا ہوں، دوسرا دوست جو ہے وہ کہے گا کہ جو بھائی آپ عمرے کے لیے جا رہے ہیں یا حج کے لیے جا رہے ہیں تو آپ نے ٹکٹ لی؟ اس نے کہا نہیں، میں نے ٹکٹ تو نہیں لی۔ پھر انہوں نے کہا کہ آپ نے جو ہے آپ کو پتہ ہے احرام لیا آپ نے؟ اس نے کہا میں نے احرام تو نہیں لیا۔ بولے آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے ہوٹل بک کرایا، وہاں جا کے کہاں رہیں گے؟ تو جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ جو ہے میں نے تو ہوٹل بک نہیں کروایا۔ تو بھائی آپ کیسے عمرہ کرو گے؟ تھوڑی توجہ کی ضرورت ہے، تھوڑی توجہ کی ضرورت ہے۔ آپ لوگ وہ کہیں گے کہ آپ کیسے عمرہ کریں گے، اور آپ عمرہ کیسے کریں گے اور کس طریقے سے کریں گے؟ وہ کہے گا میرے والد صاحب میرے ساتھ جا رہے ہیں۔ جب اس نے یہ بات کہہ دی کہ میرے والد صاحب میرے ساتھ جا رہے ہیں، تو کوئی دوسرا سوال وہ بالکل نہیں کرے گا، کیونکہ اس کا سرپرست اس کے ساتھ جا رہا ہے، اس کو پتہ ہے ٹکٹ بھی وہ کرے گا، انتظام بھی وہی کرے گا، سب چیز وہی کرے گا۔ اسی طرح جب ہم اللہ کے ہو جائیں گے اور اللہ کے جو ہے محبوب ترین بندے بن جائیں گے، تو اللہ رب العالمین جو ہے ہمارے سرپرستی کریں گے، پھر ہمیں کسی چیز کی فکر نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ ہر چیز سے ہمیں بے فکر کر دیں گے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اللہ کے بن جائیں، اللہ کے ہم بن جائیں۔ اللہ کا بننا شرط ہے، اللہ پہ یقین رکھنا شرط ہے۔ اللہ کہتے ہیں مومنین بن جاؤ، میری مدد تمہارے ساتھ ہے۔ جیسے کہ اللہ رب العالمین جو ہے بی بی مریم کے لیے ان کی ماں نے نیت کی تھی کہ میری بیٹی نیک ہو اور میری بیٹی اور میرے اولاد ہو تو میں تیرے راہ میں دے دوں گی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹی عطا کی۔ بیٹی عطا کرنے کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ جو ہے ان کی اللہ کی عبادت کے لیے مختص ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ ان کے مصلے میں تازہ تازہ فروٹ لے کر آتے تھے، اور اللہ رب العالمین نے جو ہے انہیں تازہ تازہ فروٹ کھلاتے تھے، بن موسم کے فروٹ اللہ تعالیٰ ان کو دیتے تھے۔ تو ان کے چچا نے کہا یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ بولا مجھے کیا پتہ، یہ تو میں اللہ کی عبادت کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ جو مجھے دے دیتے ہیں۔ جب ہم اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے تو اللہ کی مدد ہوگی، اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ضرور اترے گی۔ لیکن اللہ تھوڑا سا اپنے بندوں سے امتحان لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے امتحان بھی لیتا ہے۔ اللہ ہمارا امتحان نہ لے، ہم امتحان کے تو لائق نہیں ہیں،
हम तो इम्तिहान के लायक नहीं हैं, अल्लाह हमसे इम्तिहान ना ले, लेकिन अल्लाह की तरफ से थोड़ी छोटी छोटी आजमाइश आती है। पैगंबरों पे ज़्यादा आजमाइश आई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, इस्माइल अलैहिस्सलाम, बीबी हाजरा को लेके उन्होंने फरमाया कि अल्लाह का हुक्म था कि इससे इनको साथ लेके चलो। बीबी हाजरा जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ चलने लगी, और चलते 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 एक ऐसी जगह पे वो चट्टान पे उनको बिठा दिया उन्होंने। उन्होंने कहा कि आप यहाँ बैठ जाओ, आप यहाँ बैठ जाओ, और जो है उनको बिठा के जाने लगे। काफ़ी दूर सीधे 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 जाने लगे तो बीबी हाजरा कहती हैं, पलट के भी नहीं देख रहे हैं, पूछ भी नहीं रहे हैं, क्या बात है, और ये तो बिल्कुल जाए जा रहे हैं, जाए जा रहे हैं। तो बीबी हाजरा ने आवाज़ दिया, वो जवाब नहीं देते हैं, फिर आवाज़ दिया, फिर जवाब नहीं देते हैं। वो उनके पीछे भागी, छोटा सा शीरखार बच्चा, मासूम बच्चा गोद में, इस्माइल अलैहिस्सलाम, छोटा सा बच्चा, दूध पीता बच्चा। तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बेगम उनके सामने खड़ी हो गई तो उन्होंने फरमाया आप कहाँ जा रहे हैं, उन्होंने जवाब नहीं दिया। फिर जो है बोलते नहीं, वो कहते कुछ बताते नहीं हैं। फिर पूछे क्या हो गया, मुझसे कोई गलती हो गई, वो जवाब नहीं दे रहे। तो थी तो पैगंबर की बीवी, तो उनको जो है पता चल गया कि ये कोई अल्लाह का हुक्म तो नहीं है। तो उन्होंने पूछा कि अल्लाह का हुक्म है, तो उन्होंने हल्का सा गर्दन हिलाया, तो बोला कि जाएं, फिर अल्लाह का हुक्म है तो वो अल्लाह ताला हमें ज़ाया नहीं करेगा। वो मासूम बच्चों को लेके उस टीले पे बैठ गई, थोड़ी तवज्जो की ज़रूरत है, उस मासूम बच्चों को लेके वो टीले पे बैठ गई। अब बच्चे को उन्होंने बिठाया, बच्चे को लिटाया, दाएं तरफ एक पत्थर रखा, बाएं तरफ एक पत्थर रखा, एक ऊपर पत्थर रखा, ताकि धूप से बच्चा बचा रहे। ये हाल था इस्माइल अलैहिस्सलाम का, उस मासूम बच्चे का ये हाल था, ये इम्तिहान था। पैगंबर होने के साथ इम्तिहान शुरू हो जाता है, ये इम्तिहान था कि माँ के छाती में दूध खुश्क हो गया था और उनकी ज़बान, मासूम बच्ची की ज़बान प्यास से बाहर आ गई थी। अब कोई काफिले वाले को ढूंढना है, बीबी हाजरा कभी वहाँ भागती हैं देखने के लिए कोई काफिले वाला तो नहीं आ रहा, कोई मदद ले लूँ किसी से, जंगल बयाबान, न इंसान न इंसान की ज़ात। वो कभी वहाँ भागती हैं, फिर भाग के अपने बच्चे की तरफ आते, को जंगली जानवर ना खा लें। न इंसान है न इंसान की ज़ात है, कभी वहाँ भागते कभी पीछे आती, कभी यहाँ भागते कभी पीछे आती। अल्लाह को इतना अदा पसंद आया, कयामत तक अल्लाह ने सफ़ा मरवा कर दिया, अल्लाह को अंदाज इतना पसंद आया। तो पैगंबरों के इम्तिहान होते हैं, जब इंसान अल्लाह पे भरोसा करे तो अल्लाह ताला उसके हामी और नासिर बन जाते हैं। बाग़ सबा के अल्लाह ने कुरान में फरमाया, बनी इसराइल को अल्लाह ताला आसमान से जो है, बाग़ सबा का तो अल्लाह ने फरमाया कि उनको अजीब बागात दिए थे, अजीब फल फ्रूट के बागात थे, बेहतरीन बागात थे, हैं जी। और जो है अल्लाह ने बनी इसराइल को अपने घरों में मनोसलवा उतारा। तो जब अल्लाह ताला बनी इसराइल के कौम को मनोसलवा उतार सकते हैं, तो अल्लाह ताला जो है उम्मत मुहम्मदिया को दो वक्त खाना नहीं खिला सकते। अल्लाह ताला जो है उम्मत मुहम्मदिया को खाना नहीं खिला सकते, यकीन की ज़रूरत है। हम अल्लाह के सरपरस्ती में तो आ जाएं, हम अल्लाह के तो बन जाएं। जब हम अल्लाह के बन जाएंगे तो अल्लाह हमारा हो जाएगा। अपने सारे गम, अपने सारे परेशानी अल्लाह पे छोड़े तो सही। उमर अब्दुल अजीज़ बड़े अल्लाह के नेक बंदे थे,
वो बादशाह थे, खलीफा थे, और इतनी गुरबत की ज़िंदगी गुजारी उन्होंने, इतनी गुरबत की ज़िंदगी बादशाह होने के बावजूद। उनके 11 बेटे थे, और एक दफ़ा जो है उन्होंने अपनी बेटी को आवाज़ दी, एक दफ़ा अपनी बेटी को बुलाया तो जो है उनकी बेटी ने जवाब नहीं दिया, वो आई नहीं। फिर दोबारा उन्होंने आवाज़ दी ज़ोर से, फिर वो नहीं आई। फिर उनकी बेगम आई, बोले क्या बात है मुझे बताएं। तो बोले बेटी क्यों नहीं आती। बोला उसके कपड़े फट गए हैं, उसके कपड़े फट गए हैं, वो आपके सामने कैसे आएगी। वो दूसरे कमरे में दरवाज़ा बंद करके अपने कपड़े उतार के कपड़े सिलाई कर रही है। ये बादशाह की बेटी, इन्होंने दुनिया जो है ना, दुनिया को मुकद्दम नहीं समझा, इन्होंने दुनिया को सब कुछ नहीं समझा, इन्होंने दुनिया को सब कुछ नहीं समझा, इन्होंने अल्लाह को सब कुछ समझा, आखिरत को सब कुछ समझा। आखिरत के खातिर दुनिया को उन्होंने बेच दिया, दुनिया छोड़ दिया इन्होंने आखिरत के खातिर। 50 साल की ज़िंदगी में क्या करना, सब कुछ छोड़ दिया उन्होंने, सिर्फ अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की रज़ा। बादशाह होने के बावजूद घर में फाके, बादशाह होने के बावजूद इसकी बेटी के पास कपड़ा नहीं है कि वो कपड़े को जो है बाप के साथ सामने पहन के आ सके। वो कितने टाइम का कपड़ा होगा, धुल धुल के फट गया, उसको कमरा बंद करके सिलाई कर रही है। मुसलमान को समझ आए, जन्नत इतना आसान नहीं। हम गुनाह भी करें, अल्लाह को नाराज़ भी करें, अल्लाह के नाफरमानी भी करें, फिर बोले हमें अल्लाह जन्नत दे दे। उमर अब्दुल अजीज़ जो है, आखिरी वक्त था, उनके 11 बेटे थे, 11 बेटे कुरान के हाफिज़, 11 बेटे कुरान के हाफिज़ हैं। जब उनका वक्त था, आखिरी वक्त था, तो उनके कोई रिश्तेदार आए और उनको बहुत बुरा भला कहा, बोला तुमसे पहले भी बादशाह थे, उनके बच्चों का हाल देखो, तुम अपने बच्चों का हाल देखो, घर में खाने का नहीं है, कुछ भी नहीं है, तुम वक्त के बादशाह थे, तुम्हारा ये हाल है, तुमने अपने बच्चों का जुल्म किया। उन्होंने फरमाया मैंने अपने बच्चों के साथ जुल्म नहीं किया, सबको बुलाया, सबको बताया कि मैंने कोई जुल्म किया, सबको कुरान हाफिज़ बनाया, और बोला मैं इनको अल्लाह के भरोसे पे छोड़ता हूँ, मैं अल्लाह के भरोसे पे, मैंने अल्लाह की ग़ुलामी की है, मैंने अल्लाह की इताअत की है, अल्लाह मेरा हामी और नासिर है, अल्लाह मुझे कोई रुसवा नहीं करेगा। चुनाचे उनका इंतकाल हो गया। इंतकाल के बाद जो दूसरा बादशाह आया, तो बादशाह को कोई ऐसा वज़ीर नहीं मिला, गवर्नर नहीं मिला जो सही गवर्नर हो, समझदार हो, तो कई मुश्किल से जो है फिर उनको उमर अब्दुल अजीज़ का एक बेटा मिला, कहा इनको गवर्नर बनाया जाए। ऐसा वक्त आया, घर पे खाने का नहीं, लेकिन अल्लाह ने उनको गवर्नर बनाया। ऐसा फिर वक्त आया कि उनके 11 बेटे थे, 11 शहरों के गवर्नर थे, 11 बेटे, 11 शहर के गवर्नर। तो जब हम अल्लाह पे भरोसा करेंगे, अल्लाह पे यकीन करेंगे, अपने सब चीज़ अल्लाह पे छोड़ेंगे, तो अल्लाह ताला की गैब से मदद आएगी, अल्लाह ताला की गैब से मदद आएगी। छोटी छोटी चीज़ों में परेशान नहीं होना, छोटी छोटी चीज़ों में परेशान नहीं होना है। अल्लाह ताला फरमाते सहाबा को, तुम्हें पता है कि जब तुम थोड़े से थे, तुम थोड़े से थे, और अब फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम पे मैंने गलबा दिया, तुमने गलबा किया। सहाबा की ज़िंदगी अल्लाह ताला फरमाते हैं किस वक्त से गुज़रे, वो किस हालात से गुज़रे, कैसे ज़िंदगी गुजारी उन्होंने, जिस पे कुरान में मिसल दी जाती है इसकी। अल्लाह उनसे राज़ी हो गए। मकसद यह है
कि जब हम अल्लाह पे तवक्कल करेंगे और अल्लाह की अतात करेंगे तो अल्लाह ताला आपको गैब से रास्ते खोलेंगे और अल्लाह ताला आपके हामी और नासिर हो जाएंगे, अल्लाह ताला आपकी मदद के दरवाजे खोलेंगे। लेकिन जब हम यकीन करें अल्लाह पे, राबिया बसरी कलंदर अल्लाह की एक वली थी, उनके पास मेहमान आए, सालन तो था लेकिन रोटी नहीं था। उनके मुरीदीन ने कहा, हजरत रोटी तो नहीं है और चार मेहमान आए हुए, क्या करें, चार मेहमान आए हुए हम क्या करें, रोटी तो नहीं है। राबिया बसरी कलंदर ने एक रोटी अल्लाह के रास्ते में दे दी। जब अल्लाह के रास्ते में दे दी, उनके मुरीदीन ने कहा, हजरत एक ही रोटी थी वो भी आपने दे दी, बोले अल्लाह देगा। थोड़ी देर बाद कहीं से चार रोटी आई, उन्होंने गिनती करी और गिनती करके कहा, ये वापस कर दो, हमारा नहीं है। फिर कहीं से आठ रोटी आई, फिर उन्होंने गिनती किया कि भाई ये वापस कर दो, किसी और का माल है, हमारे पास आ गया। तो उन्होंने कहा, हजरत आठ रोटी है, चार मेहमान है, बहुत है ये। उन्होंने कहा, नहीं हमारा नहीं है, वापस कर दिया। कुछ देर बाद दस रोटी आई, उन्होंने गिनती करके कहा, हाँ ये हमारी है। बोले हजरत ये क्या माजरा है, ऐसा क्यों हो रहा है, पहले जो रोटी आई। बोले कि अल्लाह ने फरमाया कि मेरे रास्ते में 1% दोगे तो 10% मैं आपको दूंगा, यानी कि एक रोटी दोगे तो मैं 10 दूंगा। तो अल्लाह ताला ऐसे कैसे कर सकते हैं कि मुझे 6 और 7 रोटी दे, तो मेरे नसीब में 10 था, वो 10 आना था। ये यकीन होता था। ये भरोसा था अल्लाह पे। हम छोटी छोटी बात पे अल्लाह से मायूस हो जाते हैं, छोटी छोटी बात पे हम अल्लाह से नाराज हो जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाही, मेरी रहमत से मायूस ना बंदा, मुझसे मांग तो सही, मुझसे मांग तो सही, मैं देने वाला हूँ, मुझसे फरियाद तो कर, मैं देने वाला हूँ, मुझ पर यकीन तो कर। हम दुनिया भी अपने कुछ चीज़ें जो है किसी को अपने हवाले करके बोलते कि ये, उससे कहा ठीक है मैं करता हूँ, हम मुतमईन हो जाते हैं, यकीन हो जाता है हमें कि हाँ जी ये हमारी मदद कर देगा और ये सब चीज़ें ठीक हो जाएगा। लेकिन कभी कोई चीज़ हम अल्लाह के ऊपर छोड़ के दिल से मुतमईन नहीं होते, दिल हमारा यकीन में नहीं आता कि नहीं यार अल्लाह तो मुझे देख लेगा, अल्लाह से फरियाद करके दिल मुतमईन नहीं होता। दिल बिल्कुल मुतमईन नहीं होता कि नहीं मेरा अल्लाह मेरी मदद करेगा। दुनियावी चीज़ों में तो दिल मुतमईन है, अगर कोई इंसान हमें सहारा दे दे, कोई इंसान कह दे कि मैं बैठा हूँ फिक्र ना कर, तो हमारा दिल मुतमईन हो जाता है और हम कई कई किस्म के ख्वाब बुनने शुरू कर देते हैं। कई कई सोच हम पैदा कर लेते हैं अपने अंदर। यकीन, जाहिर पे यकीन। लेकिन उतनी बड़ी जात है अल्लाह ताला की, हम कभी ये नहीं बोलते आज मैंने अपना सब फरियाद अल्लाह के बारगाह में मैंने रख दिया और अल्लाह ताला मेरी मदद फरमाएंगे, और यकीन के साथ कि अल्लाह मेरे दस्तगीरी फरमाएंगे, यकीन के साथ अल्लाह मेरे रास्ते खोलेंगे, यकीन ही नहीं, अल्लाह पे भरोसा ही नहीं।
نماز پڑھ رہے ہیں بے یقینی میں کہ قبول ہوگی کہ نہیں، ذکر پڑھ رہے ہیں بے یقینی میں کہ ذکر قبول ہوگی کہ نہیں، اللہ سے مانگ رہے بے یقینی میں کہ ملے گا کہ نہیں ملے گا، تو آج کا مسلمان اور کل کا کافر میں کیا فرق ہے؟ موسیٰ علیہ السلام جب ان کو اللہ نے حکم دیا کہ سمندر میں چھلانگ مارو، تو جب انہوں نے چھلانگ ماری اور جانے لگے تو پیچھے کافروں نے چھلانگ ماری، ان کو یقین تھا کہ یہ شعبدے بازی نہیں ہے، یہ اللہ کا پیغمبر ہے اور اللہ ہے، ان کو یہ بھی یقین تھا کہ اللہ کا پیغمبر ہے اور اللہ ہے، لیکن آج ہمارا یقین اتنا کمزور ہو گیا، اتنا کمزور ہو گیا کہ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے نہ ہم حلال دیکھتے ہیں نہ حرام دیکھتے ہیں، نہ اچھا سمجھ آتا نہ برا سمجھ آتا ہے، اپنے نفس کو اتنا حاوی کر لیا ہم نے کہ یہ چیز ہونا تو ہونا ہی ہے، یہ کرنا ہے تو یہ کرنا ہے، کیوں نہیں ہو رہا؟ حضرت بی بی فاطمہ برے حالات تھے، بڑے پریشانی کے وقت تھا، میں اس لیے بتاتا ہوں کہ ہمیں پتہ چلے کہ خاتون جنت جو جنت کے سردار ہیں ان کے گھر میں کھانا نہیں ہوتا تھا، وہ فرماتی تھیں کہ ہمارے جو چولہا جو تھا لکڑی کے چولہے ہوتے تھے پہلے، اس کچی زمین ہوتی تھی، اس جگہ گھاس اگ جاتے تھے، مطلب اتنے دن آگ نہیں جلتا تھا، اس جگہ گھاس اگ جاتے تھے، اور صرف کئی کئی مہینے کھجوروں میں گزارا کرتے تھے۔ جب مسلمانوں کی حالت بہتر ہو گیا، جب مسلمانوں کے حالات بہتر ہو گئے، تو فاطمہ تو زہرا انہوں نے کچھ نوک باندھیے، غلام آئی تھی، تو حضرت علی نے فرمایا کہ بھائی کچھ غلام آئے، تم پورا دن کام کرتی رہتی ہو، تو جا کے تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے غلام کیوں نہیں لے لیتی، تمہارے لیے ذرا سہولت ہو جائے گی۔ تو جو ہے فاطمہ تو زہرا گئیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو کچھ بول نہیں سکی، تربیت تھی نا ایسی، کچھ بول نہیں سکی، خاموش تھی، واپس آ گئی۔ اللہ کو نبی کو پتہ چل گیا میری بیٹی کچھ مانگنے کے لیے آئی تھی لیکن بول نہیں سکی، اللہ کے نبی گئے ان کے پاس، فرمایا کہ کیا بات ہے، آپ آئی تھیں، بولے نہیں، اس وقت بھی نہیں بول سکی کہ نہیں نہیں میں تو ایسے ہی، نہیں بیٹا کیا بات ہے، حضرت علی نے فرمایا کہ یہ کام کر کر کے تھک جاتی ہے، تو کچھ آپ کے یہاں باندیاں آئی ہیں، غلام آئی ہیں، تو ہم نے جو ہے اسے میں نے کہا تھا کہ آپ جا کے غلام کوئی لے لیں تاکہ آپ کے لیے سہولت ہو جائے، کوئی مسئلہ نہیں تھا اللہ کے نبی کے لیے، غلام تو تھی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اس سے افضل چیز تمہیں نہ دوں میں، اس سے افضل چیز جو تمہارے دنیا اور آخرت کے لیے بہتر ہو۔ انہوں نے فرمایا کیا؟ کہ 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 34 دفعہ اللہ اکبر پڑھو۔ ہمارا اور آپ جیسے حال ہوتا نا تو کہتا ہم تو غلام مانگنے ہیں، آپ ذکر بتا رہے ہوں، اگر کوئی آئے مجھے کہے کہ حضرت
कुछ मदद कर दो, मैं जिक्र बताऊँ। बोलेगा हजरत हम तो मदद मांगने, पैसे दे, जिक्र बता रहे हैं, आप क्या कर रही हैं। वो खुश हो गई ये सुन के, वो खुश हो गई। तो मकसद ये है कहने का कि अल्लाह को हमने बहुत दूर कर दिया, अल्लाह को हमने अपने दिल से बहुत दूर कर दिया। जब अल्लाह ताला दिल से दूर हो गए तो हमारा यकीन कमज़ोर हो गया, हमारा अल्लाह पे भरोसा कमज़ोर हो गया। हाँ जी, हम अल्लाह को भूल गए, हमें अल्लाह बहुत हम परेशान हो जाते हैं। हम ये सोचते थे या अल्लाह तू बैठा हुआ है, कभी हम परेशानी में इधर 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 भटकते हैं, कभी दूसरी जगह भटकते हैं, कभी तीसरी जगह भटकते हैं, कभी ये नहीं बोलते या अल्लाह तू देख रहा है, तू मेरी मदद कर दे, और यकीन के साथ कि अल्लाह तू मेरी मदद कर देगा, और मुतमईन होकर सो जाते। ऐसा नहीं होता, हमारा कल्ब क्योंकि गंदा हो गया। जब इंसान का कल्ब गंदा हो जाता है और उस पर जो है जंग लग जाता है और स्याह हो जाता है, तो उसे अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह बहुत दूर नज़र आते हैं, और अल्लाह पर यकीन ख़त्म हो जाता है, जन्नत पर यकीन ख़त्म हो जाता है, जन्नों पर यकीन ख़त्म हो जाता है। तो फिर जब उस पर अल्लाह पर यकीन नहीं, रसूल पर यकीन नहीं, सहाबा पर यकीन नहीं, दीन पर यकीन नहीं, तो किस चीज़ के मुसलमान? अल्लाह किन लोगों के साथ खड़ा करेगा? मेन तो मामला दिल से है। सहाबा को मोहब्बत थी, दिल से थी नबी से। एक सहाबी थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह कयामत कब आएगी? अल्लाह के नबी जलाल में आ गए, अल्लाह के नबी जलाल में आ गए, फरमाए क्या तैयारी की है तुमने, कयामत कब आएगी, तुमने तैयारी क्या की है कयामत के लिए? या रसूलल्लाह तैयार थे, कोई नहीं, कुछ भी नहीं है मेरे पास, इबादत तो मेरे पास कुछ भी नहीं है, नमाज रोज़ा हज ज़कात भी कुछ भी नहीं है, कमज़ोर है, ज़यीफ़ है, बस मैंने आपसे मोहब्बत की है। अल्लाह के नबी मुस्कुराए। एक सहाबी ने कहा या रसूलल्लाह मुझे आपसे मोहब्बत है। अल्लाह के नबी ने कहा क्या फरमाया कि या रसूलल्लाह मुझे आपसे मोहब्बत है। फिर फरमाया क्या फरमाया या रसूलल्लाह मुझे आपसे सच्ची मोहब्बत है। बोला फिर तैयार हो जा, परेशानी के बादल आने वाले हैं। ये ऐसे आशिक थे, परेशानी के लिए राज़ी रहते थे, तकलीफ़ के लिए राज़ी रहते थे, ऐसा इश्क था इनका। तो फिर अल्लाह क्यों ना कहे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु व रज़ू अन्हु, मैं तुमसे राज़ी हो गया बंदे, मैं तुझसे राज़ी हो गया, तू जन्नत में। अल्लाह क्यों ना कहे, और जन्नत में कोई मौत नहीं है। अजीब मंजर है जन्नत का। जन्नत की तलब करो मेरे भाई, जन्नत की तलब करो, यकीन करो अल्लाह पे। तो इसी के लिए ज़रब की कोशिश है कि हम जो ज़रब लगाते हैं इससे जो दिल साफ़ होता है और मासियत ख़त्म होती है और कल्ब में जो ना अल्लाह की मोहब्बत उतरती है और अल्लाह ताला के यकीन दिल में उतरता है। जो ज़रब को नहीं मानता और जो कहता है ज़रब लगाना ये क्या लगा रहे हो, मैं तो कहता हूँ उसको बोलो तुम ज़रब लगाओ, अकेले में बैठ के अपने मदरसों से निकल के मदरसों के किसी खेमे में या जो मस्जिद किसी कोने में जाके अब ज़रब लगाओ अल्लाह अल्लाह का, 1000 दफ़ा अल्लाह पढ़ो और 100 दफ़ा अल्लाह का ज़रब दिल पे लगाओ, देखो अल्लाह की मोहब्बत कैसे उतरती है, देखो अल्लाह का इश्क कैसे आता है। अजीब एक अल्लाह ने रखा है इसके अंदर। हाँ जी, बात समझ में नहीं आ रही मेरी, कुछ लोग बोलते हैं ना बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है, उनको कुछ समझ में नहीं आ रही होती। तो मकसद ये है कि एक होता है ब्रांडेड चीज़, समझ रहे हैं आप, एक होता है ब्रांडेड चीज़, महंगी चीज़, वो हर मॉल पे नहीं मिलती, मिलती हर मॉल पे नहीं मिलती, हर जगह नहीं मिलती, ख़ास ख़ास जगहों पे मिलती है, उसकी क्वालिटी अलग होती है, महंगा बहुत होता है, वो मख्फी चीज़ होती है। तो इसी तरह ज़र्ब भी जो है ना ब्रांडेड चीज़ है, इसका मज़ा ही अलग है। जब ज़र्ब लगाते हैं ना तो पता चलता है कि अल्लाह कितने करीब है, और दिल जो है ऐसा हो जाता है
कैसा लगता है, एक मिनट के लिए शैतान दिल से निकल के भाग गया, ऐसा लगता है दिल से अभी निकल गया, और ऐसा लगता है कि अल्लाह भी हमारा सामने है, और ऐसा यकीन अल्लाह का दिल में उतरता है, और दिल चाहता है कि बस या अल्लाह तू ही मिल जाए और कुछ नहीं चाहिए। ये मोहब्बत है, ये सीना बसीना चलते हुए आ रहा है। हाजी अहमदुल्ला महाजिन में गए, तमाम बुजुर्गों से चलते हुए आ रहा है, उससे पहले बुजुर्गों से चलते हुए आ रहा है। गारे हिरा में अल्लाह के नबी ने क्या इबादतें की किसी को नहीं पता। अलीफ लाम मीम काफ हा आइन मीन सा, किसी को नहीं पता क्या तर्जुमा है। तो कुछ चीज़ें मख्फी होती है, जब मख्फी चीज़ें समझ में ना आए तो इस पर तंकीद नहीं होनी चाहिए, समझने की कोशिश करनी चाहिए। तो यही ज़रब का अमल है, कोशिश करेंगे अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। तो आप सब हल्का बना लें और ज़रब लगाएँ, ज़रूर ज़रब ज़रूर लगाएँ। इससे ज़रब का मतलब है अपने नफ्स को मारना, नफ्स जो है आपका, आपका नफ्स जो है ना कमज़ोर होगा और अल्लाह की मोहब्बत दिल में उतरेगी। जज़ाकुमुल्लाह खैरा, अहसनुल जज़ा।